All right, let's start. We'll be doing April 21 paper. So there are four questions in this. Okay, let's start. They have given just one spreadsheet. So the solution spreadsheet. So we'll just remove the solution parts and we'll do this. Okay. Now, the annual yields, i.e. from a fund, are, again, this question is not there in your syllabus. So we can skip the first question. Because this is I'm yours. I'm doing RAI, so is it not same, in RAI also? Same syllabus, yeah. Okay. Syllabus is same for IFOA, IA till now, until any further updates. But in the new material of IA also, they have removed. So it's the same material, basically. There's no difference. This is something, yes, which you will not be able to do it. I mean, पहला पार्ट नहीं कर पाओगे उसके बाद के कर सकते हैं बट ठीक है लेट्स नॉट डू दिस क्योंकि हमारे सिलेबस से हट गया है लॉग नॉर्मल चलो आई डोंट नो व्हाई दे हैव रिमूव्ड मे बी इजी है एक्चुअली क्वेश्चंस इजी थे एंड गुड लाइक स्कोरिंग क्वेश्चंस होते थे एंड एवरी टर्म दे हैव गिवन वन क्वेश्चन फ्रॉम दिस पर्टिकुलर टॉपिक एवरी टर्म ठीक है सो नाउ दे हैव समहाउ रिमूव्ड इट नेक्स्ट चलो आ जाओ सेकेंड क्वेश्चन पे सो सेकेंड क्वेश्चन इज अ कंपनी डिसाइड्स टू गिव ईच ऑफ इट्स एम्प्लॉयज न्यू बेनिफिट ईच एम्प्लॉय विल रिसीव 1000 नॉन डिविडेंड पेइंग शेयर्स इन द कंपनी आफ्टर फर्स्ट ईयर प्रोवाइडेड द शेयर प्राइस हैज इंक्रीज्ड फ्रॉम द करंट लेवल ऑफ 1 टू 1.5 सो प्रोवाइडेड दिस इज एग्जैक्टली सेम सम विच यू विल सी इन योर मटीरियल आई डोंट नो मे बी इन वन ऑफ द पास्ट पेपर्स इट्स देयर you may assume the following risk-free rate is this and this is the stock volatility explain by considering the components of Black-Scholes how this formula can be used to value the benefit of each employee so how can you use it to calculate the benefit of employee can anyone quickly tell me if the share price goes to 1.5 then the employee will be receiving 1000 non-dividend paying shares yes tell me Anyone? Vibha? No? Vidhi? So if the share price is above 1.5 or 1.5, the employee will receive the benefit. That is the number of shares he will receive. So it's like a call option. And you Black-Scholes में आप क्या करते हो Black-Scholes में आप ऑप्शन वैल्यूएशन करते हो Black-Scholes यूज करके राइट सो यू हैव टू कन्वर्ट द बेनिफिट इन अ फॉर्म ऑफ अ ऑप्शन सो दैट यू कैन यूज योर Black-Scholes राइट सो हम लोग यहाँ पे क्या बोलेंगे वी विल से दैट दिस इज लाइक अ कॉल ऑप्शन विद द स्ट्राइक प्राइस 1.5 एंड वी विल बी यूजिंग द Black-Scholes फॉर्मूला टू कैलकुलेट द price of the call option which is basically the price of the benefit but however in this case jaise hum kya karte hain st e to the power st phi d1 minus k e to the power minus rt into phi d2 ye hum log karte hain but yahan pe jo employee ko benefit mil raha hai the employee is not receiving any cash or anything or the employee is not paying anything jaise call option ka jab hum log valuation karte hain st phi d1 उसको हम लोग पॉजिटिव रखते हैं बिकॉज यू आर रिसीविंग शेयर्स कॉल ऑप्शन इज द राइट टू बाय यू आर रिसीविंग द शेयर्स एंड यू आर पेइंग व्हाट यू आर पेइंग अ स्ट्राइक प्राइस व्हिच इज के ई टू द पावर माइनस आरटी आप टाइम जीरो पे ले आते हो बट वो जो के वाला पार्ट है आप उसको माइनस कर रहे हो बिकॉज यू आर पेइंग दैट सिंस एम्प्लॉय इज नॉट पेइंग एनीथिंग तो वो के वाला पार्ट हम लोग नहीं लेंगे इन द वैल्यूएशन सो द एम्प्लॉय इज नॉट पेइंग एनीथिंग हेंस द सेकंड पार्ट ऑफ द फॉर्मूला विल नॉट बी इंक्लूडेड इट्स सो द बेनिफिट कैन बी वैल्यूड यूजिंग द कॉल ऑप्शन प्राइस Black-Scholes का जो होता है फॉर्मूला बट जस्ट द फर्स्ट पार्ट ऑफ इट नॉट द सेकेंड पार्ट
calculate the value of the benefit. So now this is simple. We can just quickly calculate the value of the benefit. So they have already given the answer. You can read the comments. I'll quickly remove this. Actually, yehi hota hai answer. So aur black schools. Theek hai, chalo yehi kar lete hain. And main quickly ye wala parts hata dungi. Chalo. So basically, your share price will be abhi ka share price, which is 1. Strike price is what you want to achieve, which is 1.5. Maturity is after 1 year. Risk-free rate is 4%. And your stock volatility is 30%. So once you have all these in place, you will get the value of the call option. Now, this value of the call option is the value of the benefit of 1. Basically, 1 call option ka ye benefit hai, price hai. But aapka jo value of the share hoga, usme hum log kya karenge? Do we need to take this into account? No. As we said ki hamara jo minus wala part hai, K wala part hai, this is not what we are paying. So value for 1 share, the value of the benefit in this case, value of the benefit in this case will be, kaise karoge? This is S0, which is this S0 into 5D1, this. So this is your answer, dekho. This is your answer. Theek hai? 0.14 and in 2000 kar denge to hamara value of 1000 shares aajega. This is exactly same sum which is there in your theory as well. Clear hai? Any doubt? Please dekh lo. And let me know because this is actually a little tricky part. But agar aap log ek bar seekh jaoge, this is same as what we have done in theory. Ab kya bol raha hai next part mein ki the company now wishes to limit the gain to each employee to a maximum of 2000. So the employee can gain a maximum of 2000, usse zyada ho sakta hai na ki share price bahut zyada bhar jaye and employee ko bahut zyada price mil jayega, bahut zyada paisa mil jayega. So ab hame lag raha hai ki unka jo gain hai, matlab ye jo part hai, ye 142 wala jo part hai, this should not exceed or maybe when, so tell me this thing, employee ka gain 2000 kab hoga? Employee ka gain 2000 kab hoga? Can you all tell me? Yes, if you all are not interacting, then there is no point. When the share price is 2 or above, to employee ka gain 2000 and above ho jayega. Kyunki what is the employee getting? 1000 multiplied by the share price. So, if 2 rupees ho gaya share price after 1 year, then 2 into 1000, 2000 ho jayega again. So, you need to limit at 2. Uske upar usko nahi milna chahiye. Theek hai? To ab kya bol raha hai isme? Ki set out how your answer in 1A will differ. Now, 1A mein humne comment kiya tha. To now tell me, ab ye answer kaise differ karega? It's like a call. Now, when you buy a call option, there is the upside. Is unlimited. Why? Because the share price can go unlimited. Aapka K utna ka utna hi rahega. But share price aapka infinite ja sakta hai. To aapka gain bhi infinite ho sakta hai. Theek hai? But yahan pe hum log ko ek limit karna hai. Limit karna hai at a higher strike price ki dekho. Agar aapka payoff aap banana start karo. 1.5 pe strike price tha. To 1.5 pe wo aise increase hona start hua. And then you have to limit and aisa ho jayega. It will not go up like this. Aapka jo payoff hai wo ye 1.5 hai. Aise jaake aisa ho jayega. So it will become a flatter. Very good. Puneet, we will sell another call option. Tabhi wo kya hota hai? Wo flat ho jata hai na at 2. So we will have to sell a call option at strike price 2 so that wo aapka flat ho jaye and wo constant 2000 ho jaye if the share price reaches 2 or above. Theek hai? This is what you will explain. Calculate the value of the benefit of this revised jo bhi aapka benefit aaya. To isko revised mera jo revised benefit hoga yahan pe wo kaisa niklega batao.
सो फर्स्ट ऑफ ऑल मेरे को वो वैल्यू ऑफ द जो हम सेल कर रहे हैं कॉल ऑप्शन, उसका मेरे को पहले तो वैल्यू निकालना है, ठीक है। कॉल ऑप्शन जो हम सेल कर रहे हैं उसका एक बार वैल्यू आ गया, उसको इनटू 1000 कर देंगे। तो एक बार वो आ गया तो हमें ऑलरेडी पार्ट ए में दिया हुआ है प्राइस ऑफ द बेनिफिट, वैल्यू ऑफ द बेनिफिट एट टाइम जीरो, दैट माइनस वैल्यू ऑफ द बेनिफिट ऑफ दिस, वैल्यू ऑफ दिस पर्टिकुलर पार्ट करने से हमारा एग्जैक्ट वैल्यू ऑफ बेनिफिट आ जाएगा। इज इट क्लियर? यस और नो? क्लियर है? सो लेट्स डू दैट। क्या करते हैं, इसी शीट का वील मेक अ कॉपी पेस्ट ऑल टीएम, दे हैव डन इट इन द नेक्स्ट पार्ट। अच्छा मैंने कॉपी नहीं किया। तो हम क्या करेंगे अब इधर, वी विल चेंज द स्ट्राइक प्राइस टू टू, बाकी सब चीजें कॉन्स्टेंट है। तो ये हमारा वैल्यू ऑफ द शेयर आ गया जो हम बेच रहे हैं, दिस इज द वैल्यू ऑफ द कॉल ऑप्शन दैट वी आर सेलिंग, ठीक है ना। तो ये हो गया, इसको इनटू आप कर दोगे 1000। नहीं एक्चुअल में ये नहीं होगा, यू हैव टू सिलेक्ट दिस पार्ट कॉल ऑप्शन। सो वैल्यू ऑफ द कॉल ऑप्शन आपने सिलेक्ट किया, ये वाला वैल्यू ऑफ द कॉल ऑप्शन विच वी आर सेलिंग। नाउ व्हाट विल बी द न्यू वैल्यू ऑफ बेनिफिट, दिस इज बेसिकली योर जो पार्ट वन में हमने निकाला 142 माइनस 2.15, दैट्स इट, यू आर गेटिंग द आंसर, देख लो, ठीक है। ठीक है, तो हम एक जब ऐसे हमारा जा रहा था बीपी ऑफ 1.5 के ऊपर, अब एक लिमिट लगा दिया कि 2 के ऊपर नहीं जा सकता, मतलब 2000 तो 2 पे बेच देंगे तो ऐसा स्ट्रेट लाइन बन जाएगा, योर ग्राफ इज लाइक दिस नाउ, ठीक है। तो इट टचेस द वाई एक्सिस, एक्स एक्सिस, बिकॉज देर इज नो नेगेटिव प्राइस दैट यू आर पेइंग, तो वो नीचे से नहीं स्टार्ट हो रहे, उसी से स्टार्ट होके ऐसे एंड ऐसे जाएगा, सो समवॉट लाइक दिस, आई विल शो यू, ऐसे ऐसे एंड ऐसे। तो वो जो लिमिट हो रहा है उसको आपको माइनस कर देना है पूरा, द वैल्यू ऑफ द शेयर कॉल ऑप्शन दैट यू आर सेलिंग विच इज योर एट स्ट्राइक प्राइस टू, तो वो पूरा का पूरा माइनस होगा, ठीक है, वो पूरा का पूरा माइनस हो जाएगा, दैट्स इट। Now the next part is an employee believes that the original benefit without the upper limit is worth 3000. हमने निकाला है 142 something, but उसने बोला है कि 3000 है. They have determined this by assuming a 30% chance of the share price being at least 1.5 in 1 year's time. तो कैसे आएगा 3000 if there is a 30% chance कि आपका share price 1.5 होगा? तो आप इसको कैसे निकालोगे? 300 कैसे आ रहा है? कैन यू टेल मी? करेंट प्राइस इज 1 रुपी, प्रोबेबिलिटी की वो 1.5 जाएगा इज 30%, सो 1 रुपी इंटू 30% एंड शेयर एंड देर आर 100,000 शेयर इंटू 1000, सो 1000 इंटू 30% गिव्स यू 300, येस और नो? दैट इज वॉट दी हैव इंट्यूटिवली डन ओवर हियर। कमेंट ऑन एम्प्लॉयज अप्रोच, तो एम्प्लॉय ने क्या किया है, एम्प्लॉय ने अज्यूम किया है द रियल वर्ल्ड प्रोबेबिलिटी, दिस इज नोन एज द रियल वर्ल्ड प्रोबेबिलिटी, क्योंकि उसका अजम्पशन है, ये पी लिया उसने। सो द एम्प्लॉय हैज अज्यूम्ड दैट द रियल वर्ल्ड प्रोबेबिलिटी पी, और मे बी आप जैसे भी उसको डिफाइन करते हो, ऑफ द शेयर प्राइस रीचिंग 1.5 इज 30%। सो वॉट ही हैज सिंपली डन इज मल्टीप्लाइड the current share price 1 into 30%, which is the probability of reaching 1.5, and then into 1000, वैसे करके उसने value of the benefit निकाला है अभी at time zero, ठीक है। And this approach, इस पूरे approach में हमने क्या principle assume किया, there is no arbitrage principle, क्योंकि जब भी हम real world probability लेते हैं हम no arbitrage principle use करते हैं। Why? Because हम लोग ने क्या बोला है, हम लोग यहाँ पे we are just allowing for the fact that we will be only receiving the shares if they go up very rapidly. Abhi ka market price is 1 and the probability which you are calculating is of 30%.
तो आप खाली करंट सिनेरियो मॉडल करके बोल रहे हो 30% होगा, यू नॉट मॉडलिंग एनी अदर सिनेरियोज व्हिच माइट टेक अप इन द नेक्स्ट 1 ईयर. ठीक है, सो मार्केट प्राइस विच इज 1 रुपी राइट नाउ, इट इज बेसिकली हम बोलते हैं प्रेजेंट वैल्यू ऑफ ऑल द फ्यूचर सिचुएशंस ऑफ द शेयर्स वट एवर. बट वो चीज उसने मॉडल नहीं किया है, उसने खाली मॉडल किया है ऑल द पॉजिटिव थिंग्स दैट कैन हैपन, एंड उसने ये रियल वर्ल्ड प्रोबेबिलिटी निकाला है विदाउट टेकिंग इनटू अकाउंट व्हाट कैन हैपन इन फ्यूचर. ठीक है, सो नाउ अज्यूम दैट अ मार्केट एग्जिस्ट्स इन विच द बेनिफिट कैन बी ट्रेडेड. अब ऐसा एक मार्केट है जहां पे इस टाइप का बेनिफिट हम ट्रेड कर सकते हैं. अभी तो हम एम्प्लॉय को खाली दे रहे थे, बट अब हम इस सेम बेनिफिट को ट्रेड कर सकते हैं बाय मार्केट मेकर्स एज एन इन्वेस्टमेंट कॉन्ट्रैक्ट. डिस्कस द इम्प्लीकेशन इन सच अ मार्केट अराइजिंग फ्रॉम एम्प्लॉयज. नाउ कैन यू ऑल सी इन दिस सम, इफ यू जस्ट फॉलो, इस पूरे सम में खाली कमेंट्स है. आपका ये वाला पार्ट पूरा कमेंट था, देर वॉज जस्ट 1 कैलकुलेशन ऑफ 3 मार्क्स. देन ये पूरा कमेंट था, अगेन अ कैलकुलेशन ऑफ 3 मार्क्स, 6 मार्क्स का अभी तक. दिस वॉज ऑल्सो कमेंट, दिस वॉज ऑल्सो कमेंट. सो यू कैन से दैट द एंटायर 15 मार्क्स इन दिस पेपर इज पूरा, इन दिस क्वेश्चन इटसेल्फ इज पूरा कमेंट. So in CM2 specifically, not even in CS2 this happens, CM2 specifically you can expect ki at least minimum 25% of your paper B will be entire comments. Jisme se 15 marks ek hi sum mein aa gaya. 25% kitna hua? 25 marks. So aur 10 marks ka comments se zyada hi aayega na, 4 questions hai. So it's very important that when you are reading the comment, you keep on jotting down some keywords from each chapter. It will be very helpful for you in your revision. Okay. Now, next is discuss the implication in such a market arising from employee's valuation of the benefit. Ab employee ne jo price nikala hai, that is substantially different from what the market, what the risk neutral price is. Risk neutral price humne nikala 140 somewhat. Okay. Or maybe pehle wale ka 142. इसने पहले वाले का वैल्यूएशन किया 300, विच इज मोर देन डबल. तो अब क्योंकि उसने इतना हाई वैल्यूएशन किया है, तो उसको वो एक्सपेक्ट करते हैं कि मार्केट इज विलिंग टू पे 300 फॉर हिज दिस पर्टिकुलर बेनिफिट. ठीक है, तो वो सेल करने जब जाएगा तो वो 300 मांगेगा. बट एक्चुअली हम बोल सकते हैं कि अगर आपका शेयर प्राइस, आपका द वैल्यू ऑफ द बेनिफिट इज डिफरेंट, सो ऑब्वियसली देयर इज एन आर्बिट्राज अपॉर्चुनिटी व्हिच इज अराइजिंग इन द मार्केट. तो वो क्या करेगा, वो इस सिचुएशन में वो क्या करेगा, द एम्प्लॉई इज नाउ विलिंग कि मैं तीन, क्योंकि मार्केट में हम बोल सकते हैं रिस्क न्यूट्रल प्राइस इज 143 142, बट आई एम थिंकिंग कि उसका वैल्यू है 300, तो मैं क्या करूंगा, आई विल सेल इट और आई विल बाय इट. आई विल सेल इट ना, I will as in buy the contract, but मैं pay करूंगी ना, I will pay 143 and I will be maybe willing to pay a higher amount for that up to 300, but actual में उसका price हो सकता है कम हो. दोनों चीज है, अगर मैं sell करने जाऊंगी तो भी मैं 300 expect करूंगी, and मैं खरीदने जाऊंगी तो भी मैं 300 देने के लिए ready हूँ. तो वो क्या करेगा, वो बेचेगा ना contract को, राइट? तो ही विल सेल द कॉन्ट्रैक्ट्स एट 300, जो भी आपका मार्केट मेकर है वो 300. तो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, मार्केट मेकर्स का क्या हम लोग यहाँ पे ट्रेड बोल सकते हैं. सो मार्केट मेकर विल सेल द कॉन्ट्रैक्ट एट 300 टू दिस एम्प्लॉई, जिस एम्प्लॉई को लग रहा है कि वैल्यूएशन इज 300, एंड सेम वो क्या करेगा, उस पोजिशन को हेज करेगा by buying the identical contracts from the market. और वो identical contract कितने रुपीज में खरीदा है, 143 में. तो अभी उसका तुरंत 143 गया, 300 मिला, 157 का इमीडिएट प्रॉफिट हो गया, एंड देर इज नो कैश फ्लोज इन फ्यूचर, क्योंकि उसने हेज कर दिया. अंडरस्टूड? द एम्प्लॉई बिलीव इट्स ऑफ 300. तो एक मार्केट मेकर जो है, मुझे पता है कि इस एम्प्लॉय को लग रहा है 300 है, तो मैं इसको बेच दूंगा एंड आई विल टेक 300 फ्रॉम दिस पर्सन. 300 मेरे पास आ गया है,
नाउ आई विल एंटर इन टू एन ऑपोजिट कॉन्ट्रैक्ट, सेम कॉन्ट्रैक्ट जो इसके साथ एग्जीक्यूट हुआ है उसका एकदम ऑपोजिट कॉन्ट्रैक्ट। अब जो एकदम ऑपोजिट कॉन्ट्रैक्ट है उसका प्राइस 143-142 है जो हमने यहाँ पे देखा, तो 300 minus 142 गिव्स यू अ 158 का प्रॉफिट। अब ये जो 158 का आपको प्रॉफिट आ चुका है ये अभी है, एंड आफ्टर वन ईयर देर इज नो कैश फ्लोज बिकॉज हमने हेज कर लिया था। सो दैट इज वॉट यू नीड टू एक्सप्लेन। अंडरस्टूड? एक बार ट्राई करो पुनीत टू रीड दिस अगेन एंड टेल मी कोई डाउट आता है तो, एक बार इसको रीड कर लो क्विकली। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करें। क्वेश्चन 3, दिस इज ऑफ 32 मार्क्स। एन इंश्योरेंस कंपनी होल्ड्स द फॉलोइंग क्रेडिट रिस्क के एसेट्स विद 2 इयर्स ऑफ मैच्योरिटी। एबीसीडी है, नंबर ऑफ एसेट्स हेल्ड है एंड द डिस्क्रिप्शन। हाईएस्ट रेटिंग, अच्छा हाईएस्ट रेटिंग मतलब लेस्ट रिस्क, लीस्ट रिस्की, ठीक है। द ट्रांजिशन दैट कैन अकर बिटवीन क्रेडिट रेटिंग्स इन एनी ईयर आर सेट आउट इन द फॉलोइंग टेबल। तो ये हमारे ट्रांजिशन्स है दैट कैन अकर बिटवीन द क्रेडिट रेटिंग्स, मतलब ये बहुत ही अच्छा सम था इन दिस पर्टिकुलर टर्म जहां पे मैट्रिक्स मल्टीप्लीकेशन यूज हुआ है। सो दिस इज वन ऑफ अ काइंड क्वेश्चन, आप लोग ये कर, मतलब इतने सारे अब पास पेपर्स है ना कि आप सब बना लोगे तो सारे टाइप के क्वेश्चंस आपके एक एक बार सॉल्व हो जाएंगे। सो दिस इज बेसिकली आपका दोज हु हैव डन CS2 माइट बी एबल टू रिलेट इट कम्प्लीटली। ये पूरा एक ट्रांजिशन मैट्रिक्स दिया हुआ है आप लोग को एक तरीके से, जहां पे हम लोग बोल रहे हैं कि एग्जैक्टली वन रेटिंग डाउनग्रेड, मतलब अगर अभी वो हाइएस्ट रेटिंग है ए, तो वन प्रोबेबिलिटी की एक साल बाद वो डाउनग्रेड हो जाएगा इस 20%, 2 साल बाद वो डाउनग्रेड होगा इज 15%, ईयर 2 में, मतलब दिस इज 1 ईयर, फर्स्ट ईयर का डाउनग्रेड, सेकेंड ईयर का डाउनग्रेड इज 15%, दिस इज अगेन 2 रेटिंग डाउनग्रेड एंड दिस इज 3 रेटिंग डाउनग्रेड। नाउ डाउनग्रेड्स वुड टेक एन एसेट टू द लोएस्ट रेटिंग डी, एंड ऑब्वियसली अगर कोई ऑलरेडी एक एसेट डी पे है तो वो उससे ज्यादा डाउनग्रेड नहीं हो सकता। एंड देर इज आई थिंक नो अपग्रेड्स टेकिंग प्लेस, लेट्स रीड। देर कैन बी At most one transitions in a year, there are no upgrades. देखो, they have made an assumption कि एक बार वो D पे चला गया, no way it's coming back to ABC. ठीक है, there is no upgrade. And एक साल में वो एक ही rating नीचे जा सकता है, उससे ज्यादा नहीं. As in one transition हो सकता है, मतलब A से C जा सकते हैं, B से D जा सकते हैं, but खाली एक ही transition possible है. ऐसा नहीं कि पहले A से B गया, B से C गया, नहीं होगा. There are no other ways that an asset can leave or enter the insurer's credit portfolio. ठीक है, तो जितना उसने starting में लिया उतना का उतना रहेगा. There is no coming back to it. Calculate for each year. So हर साल के लिए निकालना है transition matrix that shows the expected number of assets moving between credit states. Actually a difficult question, जहां पे इन्होंने बोला है transition matrix बनाने, expected number बोला है, not probability, number of assets which moves between the, मतलब A से A में रहने का नहीं, A से B, C, D में जाने का, ठीक है। This is over each year, मतलब year one का निकालना है और year two का अलग से आपको निकाल के दिखाना है कितने transitions हो रहे हैं, number of transitions आपको basically निकालने हैं, that's it.
So how we will do this is no data. देखो इधर पे इन्होंने डेटा दे रखा है. आई विल नाउ क्विकली रिमूव दिस. देखो ये इन्होंने दे रखा है डेटा जो हमने अभी क्वेश्चन पेपर में देखा. नाउ आप क्या बोलना चाह रहे हो कि हाउ मेनी ट्रांजिशंस आर टेकिंग प्लेस. सो दिस इज बेसिकली अ ट्रांजिशन मैट्रिक्स दैट वी विल बी मेकिंग. ए से ए में रहने का कैसे निकालेंगे. ए से ए में रहने का अभी करेंटली ए में 1000 है. ये है योर वन, मतलब 0 और 1 के बीच में. अभी आप हैं 1000, आपका वैल्यू है अभी. नाउ दिस प्रोबेबिलिटी कि ये 1000 से 1000 में रहेगा इज बेसिकली उसने क्या होगा बताओ. देर इज प्रोबेबिलिटीज करेक्ट, मतलब एक भी डाउनग्रेड नहीं हुआ बेसिकली. सो दिस इज 1 माइनस ऑल. या फिर इसको और बेटर अगर हम लोग सॉल्व करें, 1000 माइनस ये सारा का सम, और इसमें हम लोग एक एक प्रोबेबिलिटी डाल के कर सकते हैं. या फिर आप 1 माइनस दिस भी निकाल सकते हो, मतलब आप यहाँ पे निकाल सकते हो नो डाउन ग्रेड, एंड यहाँ पे हो जाएगा 1 माइनस सम ऑफ द एंटायर थिंग. तो ये हो गया नो डाउन ग्रेड. ठीक है ना, दिस इज अ कैलकुलेशन दैट वी आर डूइंग. तो यहाँ हम लोग क्या करेंगे, अगेन 1000 है मल्टीप्लाइड बाय 66% इज बेसिकली नो डाउनग्रेड. सेम अगर हम लोग बाकी सारे के लिए करें, जैसे इन सब के लिए करें, तो इन सब के लिए कैसे आ जाएगा. ए से बी में जाने का इज 1 डाउनग्रेड, ए से सी जाने का इज 2 डाउनग्रेड, एंड दिस इज 3 डाउनग्रेड. तो यहाँ पे लेट्स मेक दिस एज एब्सोल्यूट एंड ड्रैग दिस टू द राइट, बट प्रोवाइडेड वी आर चेंजिंग द प्रोबेबिलिटीज. ये हो जाएगा 1 डाउनग्रेड, ये हो जाएगा 2 डाउनग्रेड, एंड ये हो जाएगा 3 डाउनग्रेड. ठीक है, एंड हमें देखना है दैट इस पूरे का सम इज एडिंग अप टू दिस एंड दिस आर इक्वल बेसिकली. ये हम लोग को चेक करना है, क्योंकि ए से आप स्टार्ट कर रहे हो तो ऑब्वियसली ए से कहीं तो जाओगे, ए बी सी डी में तो रहोगे. ठीक है, ऑब्वियसली देर इज नो डाउनग्रेड हैपन, देर इज नो अपग्रेड हैपनिंग. तो ये आपका 0 है, ये भी 0 है, ये भी 0 है, एज इन बी से ए, सी से ए एंड डी से ए नहीं जा सकते. बी से बी हम लोग रह सकते हैं, बी से सी एंड ये. तो हम लोग अगेन क्या करेंगे, बी से बी में रहने के लिए बी से बी रहने के लिए आपका यहाँ पे जो प्रोबेबिलिटी निकलेगा, लेट्स नॉट डू इट दिस वे, ये थोड़ा डिफरेंट होगा. हम लोग ऐसे करते हैं, चलो 1000 है तो 1000 से एक डाउनग्रेड होने का प्रोबेबिलिटी इन योर वन इज दिस. 1000 से दो डाउन बी से दो डाउनग्रेड होने का प्रोबेबिलिटी इज दिस. ठीक है, तो आपका ये क्या हो गया, दिस इज बेसिकली 1000 माइनस दिस माइनस दिस. यस और नो, देख लो, क्योंकि ये आपका क्या है, 1000 से 1 डाउनग्रेड, ये है 2 डाउनग्रेड, 3 डाउनग्रेड तो इसमें पॉसिबल ही नहीं होगा, तो वो नहीं लेंगे. अगेन हम सी से बी में नहीं जा सकते, हम डी से भी बी नहीं जा सकते, ये भी 0 है. तो ये वाला हो जाएगा वापस से 1000 इंटू बी, सी से सी में रहने का ये ऐसे नहीं निकालते, 1000 से सी से डी जाने का इज 1 डाउनग्रेड, एंड ये हो जाएगा आपका माइनस दिस. ठीक है, सिमिलरली यहाँ देर आर 0 डिफॉल्ट वैल्यूज, तो यहाँ 0 ही रहेगा एनी विच वे. अब आप लोग खाली चेक कर लो दैट सम ऑफ, नॉट रिक्वायर्ड, दिस इज नॉट रिक्वायर्ड इन एग्जाम, जस्ट अ मैनुअल चेक कि ये पूरा सेम आना चाहिए. ठीक है,
क्लियर, कोई डाउट है तो देख लो इसमें. सेम आप क्विकली ईयर टू के लिए भी कर लो. अब ईयर टू में आप कहाँ से स्टार्ट करोगे वह बताओगे? विल यू बी स्टार्टिंग फ्रॉम हियर दिस पोजिशन, और विल यू बी स्टार्टिंग फ्रॉम दिस पोजिशन? ऑब्वियसली दिस पोजिशन, क्योंकि ये आपकी ईयर वन का एंड का वैल्यूज है. तो अभी आप ईयर वन में क्रेडिट रेटिंग ए पे हो, कितने ए पे हैं? कितने सारे ए पे हैं? ये सारे ए पे हैं, ये सारे बी पे हैं, ये सी पे हैं और ये डी पे हैं. दिस इज व्हेन, दिस इज एट द एंड ऑफ योर वन. सो अगेन ए से ए पे रहने का खाली यही है, ए पे और तो कोई ए पे है नहीं. इज माइनस ऑफ ये इज बेसिकली मल्टीप्लाइड बाय नो डाउनग्रेड. ये एक्चुअली नो डाउनग्रेड का ना थोड़ा गलत बना है, हमें ऐसे नहीं बनाना चाहिए था, हम माइनस कर करके ही बनाना चाहिए, बट ठीक है चलो जो भी. तो ये आ गया. अब बी से ए से बी जाने का विल बी सिंपली अगेन दिस, क्योंकि ए पे हम यही हमारा ए है, खाली ये पूरा हमारा ए है. सो दिस मल्टीप्लाइड बाय अगेन योर टू का वन डाउनग्रेड. प्लीज इसको कर लेना, ये एक्चुअली बहुत अच्छा सम है. दिस इज टू डाउनग्रेड एंड दिस इज थ्री डाउनग्रेड. सिमिलरली बी से ए नहीं जा सकते, ये भी जीरो जीरो हो जाएगा. बी से बी ये भी जीरो है, जीरो है, जीरो, ये जीरो नहीं है, हम लोग निकालेंगे क्या. तो बी से बी में रहने का इज सेम एज दिस फॉर्मूला. सो आई जस्ट कंट्रोल सी कंट्रोल वी कंट्रोल सी कंट्रोल वी, ये हम लोग निकालते हैं. बी से सी जाने का, अभी आपके बी पे कितने हैं? ये सारे आपके बी के हैं. मतलब ये क्या होता है, यहां से स्टार्ट करते हैं, यहाँ पे एंड पे जाते हैं, जीरो से वन. तो वन पे यहाँ टाइम वन पे इतने सारे बी पे हैं. अब बी पे इतने सारे हैं, सो बी से सी जाना इज वन डाउनग्रेड, विच इज दिस. अगेन इसको आई विल मेक एब्सोल्यूट एंड मे बी मूव इट टू द राइट एंड दिस इज टू डाउनग्रेड. देख लो ओके. सिमिलरली सी से डी जाने, सी से सी भी रह सकते हैं, वे हमने माइनस कर दिया है इधर. सी से डी जाने का क्या होगा? अगेन सम ऑफ ये पूरा, क्योंकि ये सारे सी पे हैं. दिस मल्टीप्लाइड बाय वन ईयर डाउनग्रेड, विच इज दिस योर टू का वन ईयर डाउनग्रेड. क्लियर? एंड ये हो जाएगा डी से डी पे रहने का. और डी से डी पे रहने का कितने हैं अभी? कितने हैं? ये सारे आपके डी पे हैं. और एक बार आप डी पे पहुंच गए तो आप डी से बाहर नहीं आ सकते, बस ठीक है. तो यही हो जाएगा. नाउ व्हाट वी नीड टू डू इज, इधर माइनस क्यों आ रहा है? बी से हमने क्या चीज माइनस किया? ओ नहीं सॉरी, दिस इज सम ऑफ ये पूरा. सिमिलरली दिस इज सम ऑफ पूरा सी, सी पे जितने भी हैं, ठीक है. सो नाउ व्हाट डू यू नीड टू चेक इज ये 660 इसके इक्वल है कि नहीं, ये 900 इस पूरे कॉलम के इक्वल है कि नहीं, ये 1100 इस पूरे कॉलम के इक्वल है कि नहीं. देखो सब में 1100, ठीक है. ये 340 इस पूरे कॉलम के इक्वल है कि नहीं, देख लो 340. और अब आपके कितने वैल्यूज हैं जो डी पे हैं? इतने सारे 590 आर द 590 आर इन डी एट द एंड. देख लो इसको एक बार, कोई डाउट है तो पूछो, बिकॉज दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वन ऑफ अ काइंड है ऐसा, और आई हैव नॉट सीन इन द रीसेंट वंस.
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन. कंस्ट्रक्ट फॉर ईच योर द वन ईयर ट्रांजिशन मैट्रिक्स, रेट मैट्रिक्स यूजिंग योर आंसर इन पार्ट वन. तो अब इधर पे हमें जब नंबर्स आ गए सारे कि 600 से 200, ये सारे नंबर्स आ गए, नाउ इट बिकम्स इजी फॉर यू टू कैलकुलेट कि हमारा क्या प्रोबेबिलिटीज होगा, ठीक है ना, ट्रांजिशन रेट्स होगा. तो ये हम लोग कैसे निकालेंगे, आई विल जस्ट मेक अ क्विक कॉपी ऑफ दिस एंड इसी में मैं निकाल लूंगी योर ट्रांजिशन रेट्स. ठीक है, ये नंबर्स नहीं होंगे, ये आपके रेट्स हो जाएंगे. तो कैसे निकालना है, कैसे निकालेंगे बताओ. ऑब्वियसली दिस इज व्हाट, 660 ए से ए में रहा डिवाइडेड बाय कितने आपके एक्चुअल में ए में थे. आई विल मेक दिस, लेट्स मेक द कॉलम इज एब्सोल्यूट बिकॉज नीचे भी ड्रैग करना है. दैट्स इट, यू जस्ट हैव टू ड्रैग राइट and you have to drag down. All of the probabilities should add up to 1. Khali yahan error aa raha hai because 0 divided by 0 ho ja raha hai. So this simply 0% kar denge. Isko let's make it in probable percentage. Theek hai, dekh lo. Same I'll do here. So I'll just copy and paste. So this is becoming, theek hai, correct hai. देख लो, कोई डाउट है तो पूछो. बेसिकली इन योर वन देयर वर 66% पॉलिसीज विच विल रिमेन फ्रॉम ए टू ए, 20% विच मूव फ्रॉम ए टू बी, 10 ए टू सी एंड 4 ए टू डी एंड इट शुड एड अप टू 1. Next question. Bolo. Next is calculate for each credit rating at time zero the probability that a default would have occurred by time 2. Probability that a default would have occurred by time 2. 2 साल के बाद default होने का probability कैसे निकालेंगे? बताना. एक चीज जो मैंने I think गलत किया है, this should not be zero actually. D से D पे रहने का तो 100% होना चाहिए ना. So just make it 100%. Just make it 100%. ये वाला. All of you please check. Because all of this should add up to 1. It's a probability matrix ना. It should add up to 1. कहीं ना कहीं से तो जाएगा ही. So D से D पे रहने का it's 100. तो next answer में बोल रहा है, what is the probability कि आप 2 साल के बाद डिफॉल्ट में हो जाओगे.
नाउ एक्चुअल में पता है क्या निकालना है, ये आपका वन योग का है और ये आपका सेकेंड योग है. अब आपको इन दोनों को साथ में लेना है, ठीक है. अब आपको इन दोनों को साथ में लेना है, मीनिंग हमें क्या करना है, देर आर टू अप्रोचेस टू डू दिस क्वेश्चन. एक हम लोग यहां निकालेंगे, कॉपी पेस्ट, इंस्टेड ऑफ फ्रॉम योर 1 to 2 हम करेंगे योर 0 to 2, ठीक है, योर 0 to 2. और ये इसको ऑब्वियसली एक बार हटा देते हैं. योर 0 to 2 टू जो होगा इसमें हमें क्या करना है, हमें 1 वाला भी लेना है, 0 से 1 एंड 1 से 2, साथ में 2 साल का प्रोबेबिलिटी निकालना है. तो दो मेथड है, एक होता है मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन, मतलब आप इसको और इस मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करोगे तो ये आएगा योर 1 और योर 2 का मल्टीप्लाई करके 2 साल का साथ में आएगा. दिस वी कैन डू यूजिंग एम मल्ट फंक्शन. एम मल्ट देखो बेसिकली कैसे यूज करते हैं, मैं सिखा देती हूँ. पहले तो इस पूरे को सिलेक्ट करना है, जो भी आपका आउटपुट रीजन है इधर जाना है. दिस इज एक्चुअली अ मैट्रिक्स फंक्शन, तो इसको ऐसे ही लिखते हैं, एम मल्ट. दिस इज एरे 1, कॉमा दिस इज एरे 2. एंड एंटर नहीं करना है, कंट्रोल शिफ्ट एंटर करना है. द मोमेंट यू डू कंट्रोल शिफ्ट एंटर, दीज आर द आंसर्स. ये क्यों आंसर्स है, अभी सपोज हमें बोला है प्रोबेबिलिटी ऑफ डिफॉल्ट इन 2 ईयर्स, तो एनी बॉन्ड विच स्टार्टेड एट जीरो एट ए एट टाइम 0, प्रोबेबिलिटी ऑफ रीचिंग टू डी एट टाइम 2 इज 8.42%. एनी बॉन्ड विच स्टार्टेड एट बी एंड रीचिंग 2 आफ्टर 2 ईयर्स इज 18.6%. सो दीज आर द प्रोबेबिलिटीज दैट यू आर स्टार्टिंग फ्रॉम दीज प्लेसेस एंड रीचिंग योर डिफॉल्ट इन 2 ईयर्स टाइम. ये आपका आंसर है. दिस इज वन वे ऑफ डूइंग इट, दिस इज वन वे ऑफ डूइंग इट. अनदर वे ऑफ डूइंग इट इज, अनदर वे ऑफ डूइंग इट इज सिंपल बेसिक मल्टीप्लीकेशन कर करके. तो कैसे करना है समझो, पहला ए से ए में वॉट आई कैन डू इज आई कैन मेक अनदर, इसी में कर लेते हैं, इसी में करते हैं. मुझे ये अप्रोच बेस्ट लगता है. दिस इज समथिंग विच आई हैव टेकन फ्रॉम CS2, बट आई कैन क्विकली एक्सप्लेन कि कैसे हम कर रहे हैं इसको, ठीक है. सो आई विल एक्सप्लेन यू क्यों हम मैट्रिक्स मल्टीप्लीकेशन करें. सो प्रोबेबिलिटी ये क्या है, ये बेसिकली आपका है ए से ए में रहने का, ए से ए में रहने का. तो ए से ए में रहने का, ए से ए, ए से ए, दैट्स योर 2 ईयर्स इंटू ए से ए यू. अच्छा ओके, इस पूरे को ना हम डिलीट कर देते हैं. सो ए से ए में रहने का मल्टीप्लाइड बाय ए से ए में रहने का, गॉट इट, ये आ गया. एक सेकेंड के लिए इसका ना डिक्रीज करती हूँ ताकि बहुत क्लमजी ना लगे. नाउ नेक्स्ट वन विल बी ए से बी में जाने का इन 2 ईयर्स टाइम. कैसे पॉसिबल है कि आप ए से ए पे रहे और ए से बी पे चले गए, ए से ए पे रहे एंड ए से आप बी पे चले गए, प्लस आप ए से बी चले गए, आप ए से बी चले गए एंड आप बी से बी पे ही रहे. गॉट इट, इज इट क्लियर? ये हो जाएगा, इसको कैसे निकालेंगे, ये थोड़ा और बड़ा हो जाएगा. इसमें ए से ए में रहना, फिर ए से सी चले जाना, तो ए से ए में रहना, फिर सॉरी, फिर ए से सी चले जाना, प्लस ए से बी पे जाना, फिर बी से, अब आप बी पे आ चुके हो तो बी से सी जाने का ये है, प्लस ए से सीधा सी चला गया इन द फर्स्ट ईयर इटसेल्फ एंड सी से सी पे रहने का इज दिस. ये हो क्या रहा है, मैट्रिक्स मल्टीप्लीकेशन ही तो है. जब मैट्रिक्स मल्टीप्लीकेशन करते तो ऐसे होता है ना, दिस इनटू दिस एंड ऐड, ये वही तो कर रहे हैं, दिस इज मैट्रिक्स मल्टीप्लीकेशन ओनली. अब ए से डी, तो ए से डी तुरंत, सो ए से ए पे रहा एंड देन ए से डी चला गया, प्लस ए से बी पे गया एंड बी से डी चला गया, बी से डी चला गया, प्लस ए से सी चला गया फर्स्ट ईयर में, सेकेंड ईयर में सी से डी, प्लस ए से डी फर्स्ट ईयर में चला गया एंड डी से डी पे रहने का, इसीलिए मैंने इसको वन किया था. ये हो
हो जाएगा. सो अगेन दिस इज व्हाट, दिस इज नथिंग बट द मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन ओनली ना, दिस एंटायर थिंग इनटू दिस एंटायर थिंग. ये आपको सबके लिए इंडिविजुअली करना है एंड यू विल गेट द एग्जैक्ट सेम आंसर एज वी गॉट फॉर द मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन करके जो हमारा आया था. इसको देख लो, कोई डाउट है तो पूछो. क्लियर है? नेक्स्ट करें. ठीक है, नेक्स्ट इज अ 2 ईयर जीरो कूपन रिस्क फ्री बॉन्ड हैज द फॉलोइंग फीचर्स एट टाइम टी इक्वल्स टू जीरो. तो ये एक 2 ईयर जीरो कूपन रिस्क फ्री बॉन्ड है जिसका ये हमारा रिडेम्पशन का वैल्यू है एंड दिस इज द मैच्योरिटी. ठीक है, अ क्रेडिट रिस्की बॉन्ड हैज द फॉलोइंग फीचर्स एट टाइम जीरो, रिडेम्पशन, मैच्योरिटी. दिस इज अ रिस्क फ्री बॉन्ड, मतलब इसमें कोई रिस्क नहीं है, इसका 1000 फॉर श्योर मिलना ही मिलना है, कुछ कुछ और वो नहीं है रिस्क. मैच्योरिटी 2 ईयर्स, क्रेडिट रेटिंग ये है, रिकवरी रेट, रिकवरी रेट ऑन डिफॉल्ट इज अगर डिफॉल्ट हो जाता है तो मेरे को 1000 का 75% मिलेगा. रिस्क फ्री फोर्स ऑफ इंटरेस्ट इज 5%. कैलकुलेट द इम्प्लाइड क्रेडिट स्प्रेड ओवर एंड अबव द रिस्क फ्री रेट फॉर द क्रेडिट रिस्क बॉन्ड. तो आपको पहले क्या निकालना है, पहले आपको निकालना है प्राइस ऑफ द रिस्क फ्री बॉन्ड, फिर आपको निकालना है प्राइस ऑफ क्रेडिट रिस्क, क्रेडिट वाला जो रिस्की बॉन्ड है, एंड फिर उन दोनों को यूज करके आपको इम्प्लाइड रेट निकालना. नाउ द थिंग इज कि आपको ठीक है, तो करते हैं, चलो इसको निकालते हैं, क्रेडिट स्प्रेड निकालते हैं. Just give me a second. चलो लेट्स कंप्लीट दिस. तो यहां ना इन्होंने ले रखा है, आई जस्ट यूज दिस ओनली. आई थिंक दे हैव, तो इन्होंने यहां पे ये सारे इनपुट्स ले रखे हैं. ओके, सो सबसे पहला पार्ट इज टू कैलकुलेट द प्राइस ऑफ द रिस्क फ्री बॉन्ड. ठीक है, जस्ट गिव मी अ सेकंड. एम आई, जस्ट वन सेकंड.
ओके, सो कैलकुलेट द प्राइस ऑफ द रिस्क फ्री बॉन्ड. पहले तो हम लोग रिस्क फ्री बॉन्ड का निकालेंगे. रिस्क फ्री बॉन्ड इज वेरी सिंपल. हम लोग जो हमारा रिडेम्पशन वैल्यू है 1000 का, दैट मल्टीप्लाइड बाय उसको टाइम जीरो पे ले आना है रिस्क फ्री रेट इंटू 2 years करके. ठीक है, तो ये आपका आई माइनस होगा, सॉरी. ठीक है, 904.8 आपका. दिस इज बेसिकली योर वैल्यू प्राइस ऑफ द रिस्क फ्री बॉन्ड एट टाइम जीरो. कैलकुलेट द प्राइस ऑफ द रिस्की बॉन्ड. तो रिस्की बॉन्ड का प्राइस निकालना है. रिस्की बॉन्ड का प्राइस में हम लोग को कंसिडर करना है डिफॉल्ट प्रोबेबिलिटी को. ठीक है, तो ये जो 9408 है ये तो मिलेगा ही, मतलब एज इन हम लोग बेटर तरीके से निकालते हैं 1000 × 1 − 75%. अगर दिस इज बेसिकली द रिकवरी रेट ना, 1 माइनस हम लोग को क्या करना है कि प्रोबेबिलिटी वो 2 साल बाद डिफॉल्ट ना हो. तो प्रोबेबिलिटी वो 2 साल बाद डिफॉल्ट ना हो, ए से अभी ए है तो प्रोबेबिलिटी कि वो डिफॉल्ट ना हो इज दिस ओवर द 2 years जो अभी हमने निकाला, या देख लो यहां निकाला था हमने ये वाला 8%, ये है तो आप कुछ भी ले सकते हो. दिस ऑल्सो यू कैन टेक. तो ये हो गया आपका प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट हैविंग अ डिफॉल्ट 92%. डी जाना डिफॉल्ट है, ए बी सी पे रहोगे तो पैसा मिलना है. डी मतलब डिफॉल्ट. सो दिस आई हैव डन 1000 × दिस, इसको अपने ब्रैकेट में रखते हैं. प्लस मेरे को कितना मिलेगा, या फिर 1000 × रिकवरी रेट इंटू प्रोबेबिलिटी ऑफ डिफॉल्ट विच इज 8%. ये पूरा दिस एंटायर थिंग यू मल्टीप्लाई विथ ई टू द पावर माइनस आर टी माइनस आर टी. सो दिस इज द प्राइस ऑफ द रिस्की बॉन्ड विच इज ऑब्वियसली लोअर ना. रिस्क है इसमें तो आप कम प्राइस पे करोगे. कम प्राइस पे करोगे मतलब आपको ज्यादा रिटर्न मिलेगा. तो इसका हम लोग इम्प्लाइड यील्ड निकालते हैं फ्रॉम द रिस्क फ्री बॉन्ड. इम्प्लाइड यील्ड कैसे निकलता है, इम्प्लाइड यील्ड है 2 साल में, मतलब आपने इतना पे किया और 1 साल बाद सपोज आपको 1000 मिल रहा है तो आप कैसे निकालोगे. इट्स बेसिकली 885.79 ई टू द पावर आर टी इक्वल्स 1000. तो वो आर आपको निकालना है. तो वो आर आप कैसे निकालोगे, 1000 डिवाइडेड बाय 885 का पूरा का लॉग एंड दिस एंटायर थिंग डिवाइडेड बाय 2. सो लॉग ऑफ ln, लॉग ऑफ 1000 डिवाइडेड बाय द प्राइस है ना, 885 e टू द पावर आर टी इक्वल्स 1000. वो आर आपको निकालना है तो डिवाइडेड बाय टी विच इज 2. सो दिस इज द यील्ड. And what is the yield which you are getting from this bond is 5%. Obviously, है ना, 5% का आपका risk free rate है. तो कितना हो गया हमारा credit spread is 6.06 minus, that's how you do it, minus 5%, 1.06 is the yield, the credit spread. ठीक है, नेक्स्ट इज एक्सप्लेन विदाउट कैरिंग आउट एनी फर्दर कैलकुलेशंस हाउ क्रेडिट स्प्रेड में चेंज ऑफ द प्रोबेबिलिटी ऑफ डिफॉल्ट इंक्रीजेस. ऑब्वियसली इफ द प्रोबेबिलिटी ऑफ डिफॉल्ट इंक्रीजेस, लेट्स सपोज फ्रॉम 8% दिस बिकम्स 10%, तो आपका ये प्राइस और कम हो जाएगा. एंड प्राइस और कम हो जाएगा मैं करके दिखा देती हूँ ना. इधर पे लेट्स सपोज हम लोग ले लेते हैं 12% ले लो. तो देखो, और 885 था, 885 से 877 हो गया, कम हो गया. सो ऑब्वियसली अगर आपका रिस्कीनेस बढ़ेगा, अगर प्रोबेबिलिटी ऑफ डिफॉल्ट बढ़ेगा, मतलब क्रेडिट बॉन्ड और क्रेडिट रिस्की हो गया. बॉन्ड अगर और रिस्की हो जाएगा तो उससे आपका क्या हो रहा है कि प्राइस विल गो डाउन. अगर प्राइस डिक्रीज हो रहा है तो आपका यील्ड ऑन द क्रेडिट रिस्क बॉन्ड इंक्रीजेस. एंड इफ द यील्ड इंक्रीजेस, रिस्क फ्री रेट रिमेन्स द सेम, तो ये गैप इंक्रीज होगा, मतलब देयर विल बी एन इंक्रीज इन द क्रेडिट स्प्रेड. दैट इज व्हाट यू वांट बीइंग एन इन्वेस्टर हु इज अ रिस्क फ्री इन्वेस्टर, कि अगर रिस्कीनेस बढ़ रहा है तो रिटर्न उससे मेरे को ज्यादा मिलना चाहिए. क्रेडिट स्प्रेड शुड बी हायर. दैट्स इट. ठीक है,
डाउट, एनी डाउट? लास्ट क्वेश्चन पे चले। हाँ इसको रिस्क अवर्स के हिसाब से भी देख सकते हैं कि लाइक द इन्वेस्टर विल वांट मोर रिस्क, मोर टू कंपेंसेट फॉर द रिस्क। करेक्ट, वो लाइन भी ऐड कर सकते हैं। हाँ बट समझाना पड़ेगा, पहले न्यूमेरिकली भी बोलना पड़ेगा कि अगर प्रोबेबिलिटी ऑफ डिफॉल्ट बढ़ता है मतलब रिस्कीनेस बढ़ा है, मतलब प्राइस ऑफ द बॉन्ड विल गो डाउन। क्यों? बिकॉज यू विल बी एक्सपेक्टिंग मोर रिटर्न। सो फॉर इन ऑर्डर टू एक्सपेक्ट मोर रिटर्न प्राइस ऑब्वियसली डिक्रीज होना पड़ेगा ना। तो वही पॉइंट जो तुम बोला वो तुम बोल दो एंड फिर उसके बाद ये लाइन बोल दो एंड देन उसके बाद यू कैन से हेंस इफ द रिटर्न इज इंक्रीजिंग एंड यील्ड इज इंक्रीजिंग एंड योर रिस्क फ्री रेट रिमेन्स द सेम देन ऑब्वियसली क्रेडिट स्प्रेड विल इंक्रीज। Last question is a easier question, so we can quickly complete it. Just has two parts. So insurance companies cumulative incurred claims दिया हुआ है हमें. So for the last five accident years are given in the following table. So ये हमें incurred claims दिए हुए हैं. It can be assumed that the claims are fully run off after 4 years. So ये fully run off है. The premiums received for each year are and these are the premiums. So for each year these are the premiums which we have received. एंड ये इनकर्ड है नॉट पेड, ये याद रखना। यू डू नॉट हैव टू मेक एनी अलाउंस फॉर इन्फ्लेशन एंड कैलकुलेट द रिजर्व एट द एंड ऑफ 2024 यूजिंग बेसिक चेन लैडर एंड देन रिजर्व यूजिंग बीएफ मेथड व्हिच इज योर बॉर्न न्यूटन फर्ग्यूसन मेथड। ठीक है, फर्ग्यूसन या फर्ग्यूसन वट एवर यू कॉल इट। नाउ दिस इज वेरी इजी अगेन, सो दिस इज द टेबल व्हिच दे हैव गिवन टू अस। मैं इसी टेबल में वर्क कर रही हूँ यहीं पे। सो ये आ गया, इसके ऊपर में हम लोग डेवलपमेंट फैक्टर्स निकाल लेते हैं। सो डेवलपमेंट फैक्टर्स, दिस इज इनकर्ड, क्यूमुलेटिव इनकर्ड है तो आपका डेवलपमेंट फैक्टर्स यहां से निकलेगा विच इज सम ऑफ ये पूरा चीज डिवाइडेड बाय सम ऑफ ये पूरा एंड दिस यू कैन सिंपली, इतने सारे डेसिमल्स दिख रहे हैं, जस्ट ड्रैग इट टू द राइट and then here obviously we'll change this ठीक है। डेवलपमेंट फैक्टर्स आ गए, इसी का अब हम लोग वो निकाल लेते हैं फ्यूचर क्लेम्स क्या होगा। तो इसी टेबल में लेट्स डू दिस, आप लोग ऑब्वियसली अलग से करोगे एग्जाम। अरे तो ये कैसे निकलेगा, दिस वैल्यू मल्टीप्लाइड बाय दिस एंड मेकिंग द रो एज एब्सोल्यूट, क्योंकि नीचे ऊपर ड्रा करेंगे तो रो एब्सोल्यूट रखना है, बाकी कुछ नहीं, जस्ट डिक्रीज द डेसिमल्स टू टू राइट ऊपर। कॉपी पेस्ट भी कर सकते थे, हमने रन ऑफ के सम्स अभी बना लिए हैं सो वी नो हाउ टू डील विद दीज क्वेश्चंस। वेरी वियर्ड कलर, ठीक है। तो ये आ गए, ये हमारे, अब हमें सिंपली ज्यादा डिटेल्स में नहीं जाना है, खाली रिजर्व निकालना है एट दी एंड। तो इसका हम लोग रिजर्व कैसे निकालेंगे, मैं यहां पे बना लेती हूँ। रिजर्व इज दिस माइनस दिस, दिस माइनस दिस, ऐसे कर करके सारे का माइनस है ना। तो इनकर्ड है तो इनकर्ड में पेड माइनस नहीं करते हम लोग, सिंपली निकाल लेते हैं रिजर्व। सो ये कर लो, दिस माइनस दिस माइनस दिस, ठीक है। इसको नीचे ड्रैग कर देंगे एंड इधर पे एक एक करके चेंज कर देंगे। इनकर्ड है तो और कुछ नहीं करना है, टेकिंग अ सम दिस गिव्स यू द रिजर्व, टोटल रिजर्व लिख दो 116.74। सिंपल बेसिक एकदम इजी, इससे ज्यादा इजी कुछ नहीं है। अब इसके बाद बॉर्न न्यूटन फर्ग्यूसन मेथड बोला है यूज करने,
सो डेवलपमेंट फैक्टर्स वी ऑलरेडी हैव ओवर हियर, ठीक है. आप लोग दो अलग पार्ट्स में करना, मतलब एक पार्ट वन ए एक पार्ट वन बी करना, क्योंकि ऐसे बहुत कंफ्यूजन हो जाएगा. तो ये आपके यहाँ आप लिख सकते हो फ्यूचर क्लेम्स. तो ये आपका रन ऑफ मेथड हो गया, ये आपके सारे दिए हुए हैं आपके डेवलपमेंट फैक्टर्स. हम लोग को फॉर द बीएफ मेथड व्हाट डू वी नीड द एस्टिमेटेड लॉस रेशियो, ठीक है. इफ यू ऑल रिमेम्बर एस्टिमेटेड, क्योंकि लॉस रेशियो दिया नहीं है, तो लॉस रेशियो दिया नहीं है तो एस्टिमेटेड लॉस रेशियो कैसे निकालते हैं? कैसे निकालते हैं? इट्स प्रीमियम डिवाइडेड बाय लॉस, और लॉस डिवाइडेड बाय प्रीमियम, लॉस डिवाइडेड बाय प्रीमियम. डिवाइडेड बाय प्रीमियम, दैट्स योर लॉस रेशियो ना. लॉस डिवाइडेड बाय प्रीमियम इज योर लॉस रेशियो. सो यू कैन मे बी चेंज इट टू अ परसेंटेज, दिस इज योर लॉस प्रीमियम, एस्टिमेटेड लॉस रेशियो. सो एक बार आपका एस्टिमेटेड लॉस रेशियो आ चुका है, नाउ हाउ विल बी सॉल्व दिस? ये हमें ऐसा टेबल नहीं, एक्चुअली हम ऐसा टेबल बनाते हैं. सो ठीक है, ऐसे भी बना सकते हैं, इट्स द सेम थिंग. ये आपके सारे प्रीमियम्स गिवन है, ठीक है. प्रीमियम्स अर्न्ड प्रीमियम्स हो गया ये बेसिकली, ठीक है. ये हटा देते हैं यहां से. ये आपका अर्न्ड प्रीमियम हो गया ईपी, आप लोग पूरा लिखना. फिर हम एफ लेते थे, इफ यू रिमेम्बर. दिस एफ इज नथिंग बट द क्या है? डेवलपमेंट फैक्टर्स को हम मल्टीप्लाई. मल्टीप्लीकेशन, क्यूमुलेटिव एफ. तो पहला वाला इज वन, दूसरा वाला इज दिस मल्टीप्लाइड बाय दिस फिगर, क्योंकि ये आप पीछे से जा रहे हो ना, मतलब इधर से आप 2017 को एकदम एंड पे लेके जाओगे, तो आप इसी से मल्टीप्लाई करके एंड पे लेके जाओगे ना, है ना. तो बस अब इसे ड्रैग कर दो. एंड ऑब्वियसली चेंज दिस, इसका रो एब्सोल्यूट कर देते हैं. कोई बात नहीं, ऐसे भी क्विकली चेंज करना ही पड़ेगा. देख लो, ये आपके एफ आ, ये आपका एफ आ गया. एफ के बाद हम निकालते थे वन बाय वन, ये निकालते थे. सो इफ यू गाइज डोंट रिमेम्बर, मेक श्योर यू नाउ रिमेम्बर द फॉर्मूलाज एंड एवरीथिंग. ये हो जाएगा 1 माइनस 1 बाय एफ, ठीक है. अगेन आफ्टर दिस नेक्स्ट थिंग दैट वी नीड इज लॉसेस, ईएल, एक्सपेक्टेड लॉसेस. तो एक्सपेक्टेड लॉसेस क्या हो जाएंगे? आपका जो भी प्रीमियम है, इनिशियल लॉस भी जिसको बोल सकते हो, मल्टीप्लाइड बाय द लॉस रेशियो, मेकिंग इट एब्सोल्यूट एंड राग. ठीक है, आफ्टर यू हैव गॉट द एक्सपेक्टेड लॉसेस, आप फ्यूचर क्लेम्स कैसे निकालोगे? माइनस करके, मल्टीप्लाई करके इन दोनों को. यही होता है ना बीएफ मेथड. बोलो आपने कैसे किया, कुछ अलग मेथड किया है? यही किया हमने क्लास में. तो आपका टोटल रिजर्व क्या हो जाएगा? इन सबका एडिशन इज द टोटल रिजर्व दैट यू आर गेटिंग. देख लो, यू कैन नॉट वेस्ट टाइम इन दिस केस, बिकॉज दिस नीड्स टू बी रियली क्विक. जो पार्ट आता है, जो क्वेश्चन, उसको एकदम क्विकली कंप्लीट करना है हमें, ठीक है. ठीक
नेक्स्ट इज कमेंट ऑन द डिफरेंस इन द रिजर्व्स. सो वी आर गेटिंग अ हायर रिजर्व इन केस ऑफ अ बेसिक चेन लैडर बीसीएल मेथड. बीएफ मेथड में हमें रिजर्व कम मिल रहा है. क्यों? दो चीजें होती है. यहां पे आप कोई इन्फ्लेशन कंसिडर नहीं कर रहे हो कहीं पे भी. एंड आप बीसीएल मेथड में आप खाली जो एग्जिस्टिंग क्लेम्स थे आप उसको ही आगे फोकस्ड करके डेवलपमेंट फैक्टर निकाल के ईयर ऑन ईयर कैलकुलेट करते हो. बट इन केस ऑफ दिस बीएफ मेथड वी हैव टू न्यू थिंग्स. फर्स्ट वी हैव अ एस्टिमेटेड लॉस रेशियो. ऑन टॉप ऑफ द एस्टिमेटेड लॉस रेशियो वी ऑल्सो हैव द प्रीमियम्स एंड वी कैन सी दैट द प्रीमियम्स आर इंक्रीजिंग ईयर ऑन ईयर. सो इफ प्रीमियम्स आर इंक्रीजिंग ईयर ऑन ईयर and you multiply it with your loss ratio, so your estimated losses are also increasing year on year. Whereas in case of BCL method, यहाँ हम लोग existing claims को ही आगे लेके जाते हैं, forward लेके जाते हैं. But BF method में जो भी loss ratio ये estimated है, not given. तो ये जो एस्टिमेट आपने 2016 के फिगर में अज्यूम किया है कि जो भी एस्टिमेटेड लॉस था 2016 में वही अभी रहेगा. बट यूजुअली क्या होता है, योर यूजुअली एस्टिमेटेड लॉस इंक्रीजेस, है ना. मतलब व्हाट इज अ लॉस रेशियो की आउट ऑफ प्रीमियम दैट वी आर गेटिंग, मतलब वो इंक्रीज डिक्रीज दोनों हो सकता है. मे बी इट हैज इंक्रीज्ड एंड दैट इज व्हाई वी आर गेटिंग अ लोअर रिजर्व हियर एंड हायर रिजर्व हियर. सो वी आर नॉट एक्चुअली टेकिंग अ करेक्ट एस्टिमेटेड रिजर्व एस्टिमेटेड लॉस रेशियो. दैट इज वाई वी आर गेटिंग अ लोअर रिजर्व. अगर हम इससे ज्यादा लेते तो हमारा ऑब्वियसली ये जो रिजर्व है वो ज्यादा आता. सो ये दो चीज है, प्रीमियम और लॉस रेशियो. लॉस रेशियो हम लोग 2016 का ही यूज कर रहे हैं अभी 2020 में भी, बट हो सकता है वो चेंज हुआ हो, ठीक है ना. इसीलिए वी आर गेटिंग डिफरेंट आंसर एंड इसीलिए वी आर गेटिंग अ लोअर आंसर इन दिस केस. यू ऑल कैन रीड द सोल्यूशन कमेंट्स विच आर गिवन at your own time and complete this paper very easy. This question, but the first question was also easy jo hat gaya syllabus se, but the second two questions mein I feel third question thoda zyada tricky tha. Second question mein commenting bahut tha, so that also becomes a tricky aspect ki agar aap theek se comments nahi doge to obviously aapko marks nahi milenge. Theek hai, let's do it till here and now jitne rest papers hain we'll do it in the next class. Theek hai. Bye-bye.